आज हमारे पास आया एक न्यू बर्ड। बताता हूँ कैसे, पहले वीडियो देखो। सबसे पहले मैंने मुर्गियों लोग को खोला। बाहर आते ही मैं समझ गया इन लोगों को भूख लगी है। फिर मैंने दाना निकाला और दाने में हम इन्हें गेहूं देते हैं। मैंने गेहूं डाला ही था, वैसे ही बाहर से कबूतर भी आ गए और ये सब कबूतर जंगली है। लगे हाथ उन्हें भी गेहूं दे दिया और गेहूं तो कबूतरों का फेवरेट फीड है। फिर मेरे दोस्त का मुझे कॉल आया और उसने कहा कि मैंने तुम्हारे लिए 2 बजीज भेजी है। फिर मैं घर आया और घर आके देखा कि बजीज बाहर ही रखी हुई थी। फिर मैंने इसे उठाया और अंदर ले आया। फिर मैंने चेक किया कि फीमेल अंदर बैठी हुई थी, तो मुझे शक हुआ। फिर मैं अंदर देखने लगा। इसके अपडेट के लिए डू सब्सक्राइब।